हाँ दी बुआ ही आउदे अज तो ये बना दे पटंडे। ये देखो तो हम तेन जे खाने होंगे है आई नो खाना पहल की बुढ़ियां मतलब देख ले क्या क्या बना दी हैं, कोई पटंडे कोई एंकड़ू खाने नौइयों पता नहीं आते होंगे बनाने क्या नहीं आते तुम जो बनाना है। बर्गर चौमिन नहीं खाने, ये चीज़ा खाओ देसी पटंडे एंकड़ू। हिमाचल च बोलते एंकड़ू कन पटंडे होने, और की पता नहीं क्या बोलते होने। पटंडे खाने वाले फटाफट ही दसी दिनों तो ये तू दे 7 ही मिनट इसके बाद मुकाई देने आए।